لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لك يا ذا الجود والإحسان والفضل والطول والامتنان، وصلاة وسلاما على من لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا، مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم المصطفى محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، اللهم صل على محمد وعلى. لا سيما على الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم من الأزل إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه وهو أصدق القائلين، بسم الله الرحمن الرحيم: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، اللهم صل على محمد وآل محمد. أذان محترم، اختیارات و تصرفات اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کے عنوان سے جس گفتگو کا سلسلہ جاری و ساری ہے، یہ اس سلسلے کی پانچویں مجلس عزا ہے، اور آج کی حد تک جو آپ کی خدمت میں عرائض کو ہدیہ کرنا ہے، اس کا آغاز کرنے کے لیے ہم نے قرآن کریم کی جس آیت کا سہارا لیا، وہ قرآن کریم کی آیت کے جو وافی ہدایت ہے، رب ذوالجلال کا ارشاد بابرکت ہو رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم: قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودتا فی القربہ. یہ کہہ دیجئے اے حبیب، لا اسألکم علیہ اجرن، کہ ہم آپ سے کوئی اجر طلب نہیں کرتے کار رسالت پر، الا المودت فی القربا، کہ مودت قربا کی مودت، اقربائے رسالت ماب کی مودت، رسول کے اہل بیت کی مودت درکار ہے. اذان محترم، اس گفتگو کا آغاز قرآن کریم کی اس آیت سے کیوں کیا گیا، وہ آپ کی خدمت میں عرض کر دیا جائے. ہم نے پچھلی مجالس میں بھی عرض کرنے کی کوشش کی ہے کہ پروردگار نے اہل بیت اطہار علیہ السلام کی محبت کا جو لازمہ رکھا ہے اپنے بندوں کے ساتھ، اور یہ ذمہ داری رکھی ہے کہ آپ نے، ہم نے اہل بیت اطہار علیہ السلام کی محبت اور مودت کو اپنے دل میں رکھنا ہے. یہ ایک اتنی اہم عبادت اور یہ ایک اتنی اہم ذمہ داری ہے ہماری، کہ جس کے ڈائریکٹ اثرات ہیں ہماری اور آپ کی زندگیوں پر. یقیناً وہ افراد کے جو رسول کی قربا سے مودت و محبت رکھتے ہیں، ان کی زندگیوں کی برکت کیا ہے اس کا کیا کہنا. لیکن یہ ایک ایسا ٹول ہے، یہ ایک ایسا میکینزم ہے کہ جو انسان کو راہ حق پر رکھنے کے لیے بہت ضروری ہے. یہ تو ہو سکتا ہے کہ نماز کی راہ پر چلنے والا انسان کبھی اس طرح سے بہک جائے کہ نماز بھی پڑھ رہا ہو اور گناہ بھی کر رہا ہو، اور نماز بھی پڑھ رہا ہو اور راہ حق سے ہٹا ہوا بھی ہو، نماز بھی شدت پر ہو اور وہ کام کے جو شریعت اسلامیہ میں نہیں ہے وہ بھی شدت پر ہو، لیکن جو مودت قربا اپنے دلوں میں رکھتے ہیں، پروردگار عالم نے ان کے لیے خاص اپنی رحمت کا ایسا انتظام رکھا ہے
कि चाहे देर सवेर सही मगर वो राह हक पर जरूर आ जाते हैं। अब उसकी बहुत सारी मिसालें, पिछले दिनों जो एक मिसाल आई थी कि एक चोर मौलाई कायनात अलैहिस्सलाम की खिदमत में आता है और आने के बाद ये कहता है कि मौला मैं ये चाहता हूं कि आप मेरे हाथ काटें, आप मुझे चोरी की सजा दें, मैंने चोरी की है। कौन सी ऐसी चीज है जो उसे लेकर आ रही है मौलाई कायनात अलैहिस्सलाम के पास कि वो अपना जुर्म, अपने जुर्म का इकरार कर रहा है, अपना जुर्म कन्फेस कर रहा है मौला की बारगाह में। जनाब हुर जो तशरीफ लेकर आ रहे हैं मौला अबा अब्दुल्ला अलैहिस्सलाम की बारगाह में, कौन सी चीज है कि जो हुर को वहां से यहां लेकर आ रही है, जबकि सिनेरियो ऐसा नहीं है कि जहां वो था वो जगह छोड़कर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास आए, खतरा शक कि मुझे कबूल किया जाएगा नहीं कबूल किया जाएगा, लेकिन चूंकि मारिफत के अंदर यकीन का ऐसा उंसुर हुर के मौजूद था कि जानते हैं कि अपने चाहने वालों को और जो दर पर आ जाएं, ये वो दरवाजा नहीं है कि जो किसी को खाली लौटा दे। तो मवद्दत कुर्बा, अहले बैत की मोहब्बत, अहले बैत की मवद्दत को हम और आप हल्का ना समझें, इसको हम कम ना समझें। इतनी ताकतवर चीज है कि जो अल्लाह से मिलाने वाली चीज है, राह हक पर साबित कदम रखने वाली चीज है। और अब इसके हवाले से बहुत सारी बातें हो सकती है, मगर इतना कि वो चीज के जो तमाम के तमाम रसूल के कार्य रिसालत का अजर बन रही हो, रसूल की इतने सालों की मेहनत की मजदूरी बन रही हो, वो चीज आम चीज नहीं होगी, वो चीज बड़ी अहम चीज होगी। और वही चीज है मवद्दत फिल कुर्बा। परवरदिगार आलम चाहता तो यहां कह सकता था कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला तक्वा, अल्लाह चाहता तो ये कह सकता था कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला अलअमल, कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला ताआ, मगर ये सारी लफ्ज़े अल्लाह ने इस्तेमाल नहीं की। परवरदिगार आलम ने कहा कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला मवद्दता फिल कुर्बा, यानी कि दीन इस्लाम के तमाम अहकाम, पूरा का पूरा कवानीन शरीयत, पूरा का पूरा कानून शरीयत एक पलड़े पर है मीजान के, और दूसरे पलड़े पर जो चीज है उसका नाम है मवद्दते कुर्बा, मवद्दते फिल कुर्बा। ये बात याद रखिएगा कि ये जितनी भी इबादतें हैं, ये जितने भी अरकान इस्लाम है, ये पूरा का पूरा कानून इस्लामी है, ये जिस्म है और इसकी रूह का नाम है मवद्दते फिल कुर्बा। ये हार्डवेयर है और इसका सॉफ्टवेयर के जो इसको रन करता है, जो इसको कारामद बनाता है, कि जिसका ना होना इसे नाकारा बना देगा, वो अहले बैत की मोहब्बत मवद्दत है। अगर पूरे के पूरे दीन इस्लाम के कानून के अंदर, अरकान इस्लाम के अंदर, अफआल इस्लाम के अंदर, अजकार इस्लाम के अंदर, अगर आमाल इस्लाम के अंदर अगर मवद्दती फिल कुर्बा का सॉफ्टवेयर ना हुआ, तो ये हार्डवेयर सिर्फ और सिर्फ एक मुर्दे की हैसियत रखेगा। जब तक इसमें मवद्दती फिल कुर्बा की रूह ना फूक दें, तब तक इसके अंदर हरकत नहीं आएगी, इसमें जान पैदा नहीं होगी। और अगर कोई दिल में मवद्दत रखे और इनके दर पर आ जाए, तो वो कैसा इस्तकबाल करते हैं और उसमें उनका क्या इख्तियार और क्या तसर्रुफ मौजूद है, वो उसकी भी झलक इसके अंदर नजर आ जाएगी। तो आइए देखते हैं, मौला सैयद साजिदीन आका इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहि सलातो वस्सलाम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मौला का दौर है। ये वाकया शेख फखरुद्दीन तुरही ने अपनी किताब मुंतखब, जिसे मुंतखब तुरही कहा जाता है, उसमें भी लिखा। बिहार के अंदर भी ये वाकया मौजूद कि मौला सैयद सज्जाद अलैहि सलाम के पास बल्ख शहर से ताल्लुक रखने वाला एक शख्स हर साल हज पर जब भी आता है, तो मौला सैयद सज्जाद अलैहि सलाम की खिदमत में मदीना मुनव्वरा उनकी ज्यारत के लिए भी हज के बाद जरूर आता है। और एक साल जब वो मौला वाका की खिदमत में हाजिरी देने के बाद आया है, अच्छा जब भी आता है तोहफे तहाइफ मौला के लिए लेकर आता है। एक साल ऐसा हुआ कि जब ये पलटा है अपने वतन बल्ख वापस आया है, तो उसकी जौजा ने ये कहा कि तू, मैं देखती हूं कि हर साल जब भी जाता है हज पर तोहफे तहाइफ लेकर जाता है, और जहां से तू आता है, जिनके लिए तू तोहफे लेकर जाता है, वहां से कुछ कभी तोहफे लाते हुए मैंने तुझे नहीं देखा। एक मर्तबा ये कहता है कि तू क्या कह रही है, तू जानती भी है कि मैं किसके पास जाता हूं, क्या तू उन्हें जानती भी है कि
ये तोहफे मैं किनके लिए लेकर जाता हूं? कहा नहीं, मैं नहीं जानती, इसीलिए तो पूछ रही हूं कि वो कौन है कि जिनके लिए तू तो तोहफे लेकर आता है, वो कभी तुझे कोई तोहफा नहीं देते। ये कहता है कि वो कौन है, जानती है? वो है हमारे इमाम, वो अल्लाह की हुज्जत है जमीन पर, खलीफतुल्लाह है वो फिल अर्ज, हमारा ख्याल रखने वाले हमारे हालात से आगा हैं, वो हमारे और आपके मौला हैं। बस यहां पर खामोशी हो गई, खत्म हो गई बात। अब जब ये अगले साल, एक साल पूरा गुजरा, अगले साल जब ये दोबारा हज पर गया है मौला के लिए, फिर तोहफे तहाइफ लेकर गया है, हज मुकम्मल हुआ है, फिर हज के बाद मक्का से जब मदीना मौला सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम आका और मौला तशरीफ लेकर आए, तो ये भी इमाम अलैहिस्सलाम के साथ साथ मदीना तशरीफ ले आया, यानी मदीना आ गया मौला की खिदमत में हाजिरी के लिए और ज्यारत के लिए मौला की। जब ये पहुंचा है तो इमाम अलैहिस्सलाम ने इसे जोर देकर अपने दस्तरखान पर खाना खाने के लिए बिठाया। जब ये मौला के दस्तरखान से खाना तनावुल फरमा रहा था, कर रहा था गजा, तनावुल कर रहा था, खा रहा था खाना, इमाम अलैहिस्सलाम ने जब देखा कि सब गजा तनावुल कर चुके हैं, खाना खा चुके हैं, अब मौला अपनी जगह से बुलंद हुए और दस्ते मुबारक को धोने के लिए मौला उस मकाम पर गए कि जहां पर एक जर्फ, एक प्याला पानी का कि जिसके जरिए से हाथ धोए जाते थे, धुलाए जाते थे, उस दौर के अंदर वो रखा हुआ था। मौला हाथों को धोने के लिए तशरीफ ले जाते हैं। ये शख्स जो हर साल हज पर जाता है और मौला की खिदमत में आता है हाजिरी देने के लिए, ये दौड़ कर मौला के पास आया और इसने वो प्याला मौला के दस्ते मुबारक से ये कहकर इजाजत मांग कर लिया कि आका मैं आपके हाथ धुलाना चाहता हूं। और इमाम अलैहिस्सलाम की खिदमत में मौला के दस्ते मुबारक पर पानी डालने लगा ताकि मौला अपने हाथों को धो ले। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तू हमारा मेहमान है, ऐसा क्यों कर रहा है? कहा मौला मैं यहां पर मेहमान की हैसियत से नहीं आता, मैं अगर आपकी खिदमत में हाजिर होता हूं तो अपने काबाए अकीदत की जियारत के लिए आता हूं, अपने किबलाए ईमान की जियारत के लिए आता हूं। मौला मैं आपकी जियारत के लिए आता हूं, मैं आपकी खिदमत में हाजिरी के लिए मुशर्रफ होता हूं मौला, और यह मेरी सआदत है कि मुझे यह मौका मिल जाए, मुझे यह तौफीक मिल जाए कि मैं आपके हाथों पर पानी डालूं। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया तू सआदतमंद है, तू खुश नसीब है, किस्मत वाला है, और परवरदिगार आलम तुझे इतना अता करेगा कि तू खुश हो जाएगा। यह जुमला मौला ने इरशाद फरमाया कि खुदा तुझे इतना अता करेगा कि तू खुश हो जाएगा। यह कहकर इमाम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अब सिनेरियो यह है कि एक बर्तन नीचे रखा हुआ है कि जिसमें पानी गिर रहा है, और एक बर्तन उस शख्स के हाथ में है, उस हाजी के हाथ में है कि जो इमाम की ज़ियारत के लिए हर साल आता है, और वो साफ पानी उसमें से डाल रहा है, और मौला के दस्ते मुबारक से मस होने के बाद जो पानी है वो नीचे प्याले में जमा हो रहा है, मौला के हाथों का धोवन। अब जैसे ही मौला के दस्ते मुबारक से लगकर वो पानी नीचे जमीन पर गिरता है, यानी जमीन पर नहीं प्याले में गिरता है, जमा होता है, इमाम अलैहिस्सलाम उससे पूछते हैं कि प्याले में क्या है, प्याले में क्या जमा हो रहा है? वो शख्स कहता है मौला पानी है। कहा गौर से देख, सिर्फ पानी नहीं है, सुर्खी रंग के याकूत भी मौजूद हैं इसी पानी के अंदर। और जैसे ही उसने देखा सुर्ख रंग के याकूत मौजूद थे, रेड एमरल्ड्स मौजूद है पानी के अंदर। कौन सा पानी है? ये मौला के दस्ते मुबारक का धोवन है, ये वो पानी है कि जो मौला के हाथों से मस होने के बाद अब प्याले में जमा हो रहा है। एक मर्तबा इमाम ने इरशाद फरमाया पानी डाल, उसने और पानी डाला। अब मौला ने सवाल किया आप बता कि जर्फ में क्या है, नीचे पड़े हुए प्याले में क्या है? कहा मौला पानी है और सुर्ख रंग के याकूत है। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नहीं नहीं गौर से देख, पानी है, सुर्ख रंग के याकूत हैं और सब्ज रंग के जमरूद हैं, यानी कि ग्रीन एमरल्ड्स, सब्ज रंग के जमरूद के पत्थर मौजूद हैं, बेशकीमत पत्थर। ये मौला के हाथों से मस होकर गिरने वाले पानी का माजरा है, उसका अंदाज है। देखकर एक मर्तबा हैरान हुआ, मौला ने कहा पानी डाल, और पानी डाल। अब जब उसने पानी डाला तो इमाम अलैहिस्सलाम ने पूछा आप बता आप क्या है? कहा कि मौला पानी है, सुर्ख याकूत है, सब जमरूद है। तो एक मर्तबा
इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया गौर से देख, साथ ही साथ सफेद रंग के दुर भी मौजूद हैं अंदर, वाइट कलर के पर्ल्स जो होते हैं वो भी मौजूद हैं, उसने देखा मौजूद है। मौला के कहने से पहले नहीं है, मौला के अर्ज करने के बाद मौजूद है। या ये कह लीजिए कि यहां पर जुबान सैयद सज्जाद से निकला और वहां परवरदिगार आलम ने पूरा किया। अभी तक सिर्फ पानी था, जुबान मुबारक के सैयद सज्जाद से याकूत निकला या वहां पर याकूत आ गया। यहां पर सब जमरूद निकला, वहां पर सब जमरूद आ गया। यहां पर सफेद दुर जारी हुआ, जुबान पर आया और वहां पर सफेद दुर मौजूद है। अब जब इमाम अलैहिस्सलाम ने ये अपने हाथों को धो लिया, मौला ने उस प्याले को उसकी तरफ किया और कहा कि बसद माजरत, तू तो जानता ही है कि हम दुनिया से कितने बेरगबत हैं, दुनिया की तरफ हमारी रगबत नहीं है। बस अब ये कर ले कि ये जो मोती और ये पत्थर हैं ये ले जाकर अपनी जौजा की खिदमत में पेश कर देना हमारी तरफ से, और यही उसके लिए तोहफा होगा, और उम्मीद है कि उसके बाद उसे हमसे कोई शिकायत ना रहेगी कभी भी। ये जुमला इमाम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, नहीं मालूम उस मर्द बल्खी यानी बल्ख से आने वाले इस मर्द की क्या शर्मिंदगी का आलम होगा। वो ये लेकर पत्थर गया। जब इमाम अलैहिस्सलाम की खिदमत से ये पत्थर जमरूद और ये सब कुछ लेकर गया है, अपनी जौजा की तरफ पेश किया और कहा कि ये मेरे मौला ने तेरे लिए भिजवाए हैं, और कहा कि ये अपनी जौजा को दे देना, बसद माजरत, चूंकि हम दुनिया से बेरगबत हैं लेकिन ये तेरे लिए, परवरदिगार आलम ने जो हमें इख्तियार दिया है वो इख्तियार तो सारी कायनात पर मौजूद है, मुहित है, लेकिन ये जो छोटा सा तोहफा है ये तेरी जौजा के लिए, ताकि उसे हमसे शिकायत ना रहे। जैसे ही उसने ये पत्थर देखे एक मरतबा, उसका दिल ऐसे तब्दील हुआ, कहती है कि अब याद रखिएगा ए शोहर नामदार, अगले साल आप अकेले हज पर नहीं जाएंगे, मैं भी आपके साथ चलूंगी, मैं अपने मौला और आका की ज्यारत के लिए जाना चाहती हूं, मैं भी उनके चेहरे अनवर की ज्यारत से मुशर्रफ होना चाहती हूं। वो बात कि जो कमरे के अंदर सिवाय मेरे और आपके कोई नहीं जानता, जो जानता है वही हो सकता है कि जो हमारा और आपका इमाम हो, जो हम पर हक के तसर्रुफ रखता हो, कि जिसे परवरदिगार आलम की जानिब से हम पर इख्तियार और विलायत अता हो। अगला साल आया, ये चले, और चलने के बाद हज किया, हज से फारिग हुए, मदीना मुनव्वरा की तरफ चले हैं। रास्ते में ये औरत बीमार हो गई, मदीना से बिल्कुल पहले ही औरत बीमार हो गई। बड़ा इलाज किया, बहुत कोशिश की कि ठीक हो जाए, रूबा सेहत हो जाए, मगर ये सेहतयाब ना हो सकी, यहां तक कि उसका इंतकाल हो गया। उसका इंतकाल हो गया और ये शौहर परेशानी के आलम में मौला इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की खिदमत में आया, ताकि जनाजे की तकफीन की और गुस्ल की और तदफीन की तैयारी की जा सके। जब ये आया है, मौला सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम ने कहा कि जरा सा ठहर जा। ये कहकर इमाम अलैहिस्सलाम घर के कोने में तशरीफ ले आते, मुसल्ले इबादत को बिछाते हैं, दो रकत नमाज पढ़ते हैं। जब नमाज मौला सज्जाद अलैहिस्सलाम की खत्म होती है, मौला आकर इस शख्स से कहते हैं कि जा, परवरदिगार आलम ने तेरी जौजा को जिंदा कर दिया है, वो ठीक ठाक सही सलामत हालत के अंदर अपने खेमे के अंदर मौजूद है, तेरा इंतजार कर रही है, जा जाकर अपनी जौजा की खबर ले। और जब ये चला है और मौला सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम के कहने के ऐन मुताबिक अपने खेमे में पहुंचा, देखा कि इसकी जौजा जिंदा है, एक मरतबा सवाल किया कि तेरा इंतकाल हो चुका था, मैं तो तेरे जनाजे की तैयारी के लिए चला गया था और तू यहां पर जिंदा बैठी है, क्या हुआ? कहा कि जब मेरी रूह परवाज कर रही थी, मैंने देखा कि एक वजीह खूबसूरत मुनव्वर चेहरे वाली शख्सियत आई और मलकुल मौत के जो मेरे जिस्म से रूह को जुदा करके ले जा रहे थे उन्हें रोका, उन्हें रोक कर कहा कि ये मेरी जायरा है, ये मेरी ज्यारत के लिए आ रही थी, इसके बदन में इसकी रूह को वापस पलटा दे। और परवरदिगार आलम से मैंने गुजारिश की है और खुदा ने उस गुजारिश को कबूल किया है और इससे जिंदगी में मजीद 30 साल की उम्र इनायत कर दी गई है, और हमारे जायरीन का एक हक हमारी गर्दनों पर होता है। कौन है ये? एक मोमिना
मौला सैयद सज्जाद अलैहि सलाम की ज्यारत के लिए आना चाहती है और इमाम सज्जाद अलैहि सलाम की ज्यारत पर अभी आई नहीं है, सिर्फ अजम रखा है और रास्ते में है, सफर में है और उसका इंतकाल हुआ बीमार होकर। और मौला सैयद सज्जाद अलैहि सलाम, अच्छा आपको जैसे उसने खद्दो खाल बताया ना, मौला का चेहरा ऐसा, यानी जो आई थी हस्ती उनका चेहरा ऐसा, उनके उनकी जुल्फें ऐसी, उनका अमामा ऐसा, तो वो शख्स समझ गया कि मेरे मौला का जिक्र कर रही है। एक मरतबा वो अपनी जौजा से कहता है कि देख अगर मैं अपने मौला से तुझे मुलाकात कराऊं, यानी जिनका तू जिक्र कर रही है उनसे अगर तेरी मुलाकात करवा दूं तो क्या तू उन्हें पहचान लेगी? कहा अब भी ना पहचानूंगी। अगर अब ये मैं जुमले रिवायत की अर्ज कर रहा हूं, अगर मैं उनका चेहरा न भी देखूं सिर्फ उनकी आवाज भी सुनूंगी तो मैं उन्हें पहचान लूंगी। एक मरतबा उसे लेकर चले, जब मौला सैयद सज्जाद अलैहि सलाम की बारगाह ही में पहुंचे थे, अभी पहुंचे ही थे कि दौड़ कर वो खातून अपने आप को मौला सज्जाद अलैहि सलाम के कदमों में गिरा लेती और कहती है खुदा की कसम यही वो शख्स थे कि जिन्होंने आकर मलकुल मौत से कहा कि मेरी रूह मेरी जिस्म में पलटा दे। साहिबे विलायत कुबरा रखने वाले इमाम मासूम मनसब इमामत पर फाइज मौला सैयद सज्जाद अलैहि सलातो वस्सलाम का इख्तियार और उनका तसर्रुफ देख रहे हैं अज़ीज़ान मोहतरम। अब इस एक वाक़े के अंदर नहीं मालूम कितने सारे पैगाम थे। नंबर एक, अपने मौला पर तवक्कुल करना सीखो, अपने मौला पर यकीन रखना सीखो, अपने मौला की मोहब्बत को अहमियत देना सीखो। ये बेकार की चीज़ नहीं है, ये बेकार की बातें नहीं है। जो कभी कहा जाता है ना कि मौलाना आप क्या मवद्दत की बात करते हैं, कोई काम की बात भी करें, आप क्या मोहब्बत अहले बैत की बात करते हैं, कोई काम की बात करें, मुझे बतलाइए क्या ये जो बात हुई इससे क्या जाहिर होता है कि मोहब्बत और मवद्दत अहले बैत कोई हल्की चीज़ है? नहीं, अहले बैत अथार इस चीज़ को बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं, इसकी बहुत अहमियत है अहले बैत की निगाहों में। और अहले बैत अथार की विलायत और उनका तसर्रुफ, उनका इख्तियार, इमाम अलैहि सलाम किसी के हालात से बेखबर नहीं है। हम सब के हालात को मौला और आका अलैहि सलाम बहुत अच्छे से जानते हैं। हम तो गाफिल हो सकते हैं उनसे, वो हमसे कभी गाफिल नहीं। और उसके बाद मलकुल मौत को ये कहना कि जो तुम इसकी रूह ले जा रहे हो, किसके हुक्म से ले जा रहे हैं मलकुल मौत? मलकुल मौत अपनी मर्जी से आकर किसी की रूह कब्ज करता है? मलकुल मौत तो उस वक्त तक किसी के पास नहीं आता जब तक उसे अल्लाह की इजाज़त ना मिल जाए। अल्लाह की इजाज़त से मलकुल मौत आया है। मौला सैयद सज्जाद अलैहि सलाम तशरीफ़ लाते हैं, कहते हैं कि मैंने परवरदिगार आलम से बात कर ली है, मैंने उससे गुजारिश कर दी है और खुदा ने उस गुजारिश को कबूल कर लिया है। इसकी ज़िंदगी में 30 साल का इजाफा हो गया है, इसकी रूह इसके जिस्म में पलटा दो, इसलिए कि यह मेरी ज़ायरा थी, इसका हक है मेरी गर्दन पर। मौला सैयद सज्जाद अलैहि सलाम अर्ज कर रहे हैं यकीन बढ़ाएं अपना। हम बहुत सी मरतबा ये कहते हैं, अब चले मैं इस वाक़े के अंदर बहुत ज्यादा आप लोगों का वक्त नहीं लूंगा, बस एक ये मैंने अर्ज कर दी, दो जुमले मैंने इसके एतबार से अर्ज कर दिए। अगर इसे मजीद अगर हम एक्सपेंड करेंगे तो ये और फैल सकती है बात, लेकिन हम इसको यहीं पर रोकते हैं, हम आगे बढ़ते हैं। ये तो मौला सैयद सज्जाद अलैहि सलातो वस्सलाम का वो तसर्रुफ है कि जो इस अंदाज से कौन के अंदर, इस जिंदगी के अंदर, किसी की हयात के अंदर इस तरह से मौला को परवरदिगार आलम ने अता किया है। अब यकीनन मैं फिर ज़ियारत जामिया के एक दो जुमले अर्ज करना चाहता हूं। मेरी ख्वाहिश है, मेरा दिल है कि वो जुमला मैं जरूर आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि जो ज़ियारत जुमला का, ज़ियारत जामिया का जुमला चीख चीख कर पुकारता है बिकुम युनज़्ज़िलुल गैस व बिकुम युमसिकु समा अन तका अलल अर्ज, कि आप ही के सदके में तो बारिश बरसती है मौला, अरे आप ही के वास्ते और आप ही के सदके में तो ये आसमान टिका हुआ है और रुका हुआ है कि टूटकर जमीन पर नहीं गिर जाता। जरा सोचिए कि क्या है मकाम इमामत। और दो वाकयात मैं आपकी खिदमत में इमाम की तसर्रुफ के एतबार से ऐसे अर्ज करना चाहता हूं कि यहां पर क्या है, जिंदगी दे रहे, अपना इख्तियार बतला रहे। इमाम मूसा काजिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के केस के अंदर या इमाम मूसा काजिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर के अंदर एक ऐसा वाकया हुआ कि हारून है और इमाम अलैहिस्सलाम को दरबार में बुलाकर
दस्तरखान बिछाकर लोगों के दिलों से इमाम अलैहि सलाम की मोहब्बत को उतारने के लिए। यकीनन लोग मौला से मवद्दत मोहब्बत रखते हैं और ये चाहते हैं कि इमाम की मवद्दत और मोहब्बत लोगों से छीन ले। अच्छा, किसी का क्या इख्तियार कि मौला की मोहब्बत किसी के दिल से निकाल ले। मीसा में तम्मार के दिल से तो आखिरी वक्त तक मोहब्बत निकाल ना सके कोशिश करने वाले। खैर, मौला इमाम काजिम अलैहि सलाम है, जादूगर को बुलाया, शोबदाबाज को बुलाया और कहा कि देखो ऐसा कुछ करना है कि नाउजो बिल्ला मिन जालिक, देखने वाले, मैं लोगों को बुलाऊंगा और इज्जतदार लोगों को बुलाऊंगा, मुअज्जजीन को बुलाऊंगा, उमराओं को बुलाऊंगा, साहिबान इख्तदार लोगों को बुलाऊंगा और उनके सामने तूने कुछ ऐसा करना है कि नाउजो बिल्ला मिन जालिक मूसा काजिम अलैहि सलाम शर्मिंदा हो जाए या नाउजो बिल्ला मिन जालिक इनकी मोहब्बत और इनकी इज्जत के अंदर हम कमी करने की या करवाने की कोशिश कर सकें। अस्तगफिरुल्लाह सुम्मा अस्तगफिरुल्लाह। इमाम तशरीफ लेकर आए, दस्तरखान पर मौजूद हैं। जैसे ही तशरीफ रखते हैं मौला दस्तरखान पर, इस शोबदाबाज ने कुछ ईवल स्पेल्स अपनी जुबान से जारी किए, कुछ ऐसी चीजें पढ़ी, शैतानी कलिमात जारी किए कि जिनके बाद रोटी हवा में उड़ती थी और मौला से दूर हो जाती थी। और मौला जैसे उस रोटी की तरफ हाथ बढ़ाते थे वो रोटी हवा में उड़ती थी और मौला से दूर हो जाती थी। इमाम अलैहि सलाम ने हारून से कहा कि देख अपने इस दोस्त को समझा ले कि जो कोई भी है ये कर रहा है इसलिए कि फैसला अगर हमने किया तो वो फिर रिवर्सिबल नहीं होगा, वो वापस नहीं पलटेगा। एक मर्तबा ये सारे कहकहा लगाने लगे नाउज़ुबिल्ला मिन ज़ालिक और इमाम अलैहि सलाम ने फिर अपना इख्तियार दिखलाया। वहां पर इमाम अली नकी अलैहि सलाम ने मुतवक्किल के सामने जो अपना इख्तियार दिखलाया था वो एक इख्तियार यहां पर मौला इमाम सज्जाद अलैहि सलाम ने दिखलाया, एक इख्तियार ये इमाम मूसा काज़िम अलैहि सलाम दिखला रहे। और सामने जैसे ही मौला ने अपने चेहरे अकदस को उठाया है तो सामने कालीन था, कालीन पर बना हुआ तस्वीरी शेर था, एक शेर बना हुआ था कालीन पर, शेर की तस्वीर बनी हुई थी। इमाम अलैहि सलाम की ये जुमले की जो रिवायत ने रिकॉर्ड की है, या असद अल्लाह खुज अदू अल्लाह, ए अल्लाह के शेर अल्लाह के दुश्मन को आ ले, ए अल्लाह के शेर अल्लाह के दुश्मन को दबोच ले, पकड़ ले। और देखते ही देखते अभी मौला के अल्फाज मुकम्मल ना हुए थे, तस्वीर में से शेर निकला, वो कालीन शेर बन गया, वो तस्वीर शेर बन गई और बाहर आकर उस शोबदेबाज को निगल लिया। हारून ये मंजर देखकर बेहोश हो गया, बर्दाश्त नहीं कर सका, खौफ ज्यादा इतना हो गया कि उसका नर्वस सिस्टम ब्रेक डाउन कर गया, बेहोश हो गया। और जब होश में आया है तो कहता है कि ए मूसा इब्ने जाफर, इसे पलटा दे, इस शेर को हुक्म दे कि ये से वापस उगल दे, ये जो निगल गया है इसे कह दीजिए कि ये उगल दे। मौला इमाम मूसा काजिम अलैहि सलाम जानते हैं क्या जुमला इरशाद फरमाते हैं, फरमाते हैं कि अगर मूसा के असा ने फिरौन के सांपों को जो निगला था अगर वो भी उगल देता तो मेरा शेर भी तेरे जादूगर को उगल देता। इसके माना क्या हुआ कि जो वहां पर जो मूसा और फिरौन का आपस में जो हुआ तो फिर जो हजरत मूसा अलैहि सलाम ने अपने असा को फेंका और वो असा अजदहा बन गया और उस अजदहे ने उन सारे के सारे सांपों को निगल लिया, अगर उस सांप ने उस अजदहे ने उन सांपों को उगल दिया होता तो ये मेरा शेर भी तेरे जादूगर को उगल देता। यानी कि वहां पर जो था वो भी हकीकत और ये जो हुआ वो भी हकीकत। लोग कमाल के लोग हैं, हजरत मूसा अलैहि सलाम के असा के मौजजे को तो कबूल करेंगे मगर मेरे शेर वाले मौजजे को हर कोई कबूल नहीं करेगा, फकत वही कबूल करेगा कि जिसके दिल में ईमान का नूर रोशन होगा। और जिसके दिल में शक की बीमारी होगी वो इस वाकये के बाद सवाल करना शुरू कर देगा, वो शक में मुब्तला हो जाएगा, उसकी रूह को चैन और सुकून और इत्मीनान नहीं आएगा। लेकिन जिसके दिल में ईमान का नूर जल रहा होगा उसके यकीन में और इजाफा हो जाएगा, इसको इसके ईमान में और तरोताजगी पैदा हो जाएगी। अब आ जाइए, मैं इसके हवाले से एक दो जुमले अर्ज करना चाहता हूं। इमाम काजिम अलैहि सलाम ने क्या इरशाद फरमाया, या असद अल्लाह, ए अल्लाह के शेर। मौला ने यह क्यों नहीं कहा कि ए शेर की तस्वीर इस अल्लाह के दुश्मन को आ ले। इमाम काजिम अलैहि सलाम ने फरमाया नहीं कि ए शेर की तस्वीर, इमाम ने फरमाया या असद अल्लाह, ए अल्लाह के शेर। नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, मौला शेर की तस्वीर को शेर कह रहे हैं।
या ये मानना पड़ेगा कि इमाम अलैहिस्सलाम हकीकत हाल से गुफ्तगू नहीं कर रहे, नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, और कह रहे हैं कि ए शेर, जबकि शेर की तस्वीर कहना चाहिए। लेकिन यहां तो वो वाली बात है कि ये वो है कि जो सिर्फ सच्चे नहीं है, ये सच्चों के सरदार हैं, इसलिए कि परवरदिगार आलम ने इन्हें वो विलायत और वो इख्तियार अता फरमाया है कि अगर ये पानी को बर्फ कह दे तो वो बर्फ बन जाए, सोने को पत्थर कह दे तो पत्थर बन जाए, पत्थर को सोना कह दे तो वो सोना बन जाए, हीरा बन जाए। यही वजह है कि इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, या असद अल्लाह, यहां पर असद की दाल का खत्म होना नहीं था, वहां पे तस्वीर तस्वीर ना रही, अपनी हकीकत को तब्दील कर लिया, और जैसा मूसा काज़िम ने कहा था तस्वीर वैसा बन गई, यानी कि शेर बन गई, और शेर बनकर बाहर निकली, और इमाम मूसा काज़िम यानी कि हुज्जत खुदा, हुज्जत इलाही, खलीफतुल्लाह के हुक्म को पूरा किया और उस जादूगर को निकल लिया। और दूसरी बात, इमाम अलैहिस्सलाम के बैठे बैठे, इमाम अलैहिस्सलाम के मौजूद होते हुए ये कैसे हो गया कि उस जादूगर ने, उस शोबदाबाज ने जो किया वो कर पाया? इमाम अलैहिस्सलाम वहीं रोक देते? इमाम अलैहिस्सलाम के होते हुए, इतनी बड़ी ताकत के होते हुए, क्यों जादूगर अपना जादू कर पाया, क्यों शैतानी ताकतों को इस्तेमाल कर सका? बहुत बड़ी दलील इस बात पर है कि परवरदिगार ने किसी को मजबूर नहीं रखा है, अल्लाह ने सबको मुख्तार पैदा किया है। हम जो कहते हैं कि जो हो रहा है अल्लाह की मर्जी से हो रहा है, अच्छा हुआ तो भी अल्लाह ने किया, बुरा हुआ तो भी अल्लाह ने, नाउज़ुबिल्लाह। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अगर शहीद हुए तो ये अल्लाह ने किया, नाउज़ुबिल्लाह, किसी की गलती नहीं थी, नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। इंसान को खुदा ने मुख्तार पैदा किया है, अगर मजबूर और जबर रखा होता परवरदिगार आलम ने, हम जबर के कायल तो नहीं है, अगर जबर होता तो सजा और जजा का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं होता, फिर लाइफ आफ्टर डेथ का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं होता। कैसी जजा, कैसी सजा, ये तो परवरदिगार ने जो चाहा वैसा ही होता रहा। अगर जजा देनी है तो इस बात पर दो कि इंसान का कमाल है कि उसने अपने इख्तियार से कुछ किया, और सजा देनी है तो इस बात पर दो ना कि इंसान ने यह गलती की कि इख्तियार रखते हुए भी गलत काम किया। लिहाजा परवरदिगार आलम ने इंसान को मुख्तार पैदा किया है, जबर का कायल नहीं है अल्लाह, मजबूर नहीं रखा। अगर मजबूर रखा होता तो वो रोटी उठा ही ना सकता, रोटी इमाम के मैजर मुबारक, मौला के दस्ते मुबारक से दूर कर ही ना पाता। ये तो इमाम अलैहिस्सलाम बतलाना चाह रहे हैं कि देखो, जैसे परवरदिगार आलम ने इख्तियार दिया है, वो अपने इख्तियार से जो चाहे करे, फिर फैसला उसकी ज़ात से होता है। अभी जो जुर्म उसने नहीं किया उसकी सज़ा कैसे दी जाए? जब उसने जुर्म कर लिया, यानी कि मकाम इमामत की शान में गुस्ताखी की, अब सजा क्या होगी वो भी बतला दिया, फैसला परवरदिगार आलम ने। ये उन मवारिद में से है, ये उन सिचुएशंस में से है कि जो सिचुएशन हर जगह पे क्रिएट नहीं होती, ये सिचुएशन बहुत कम जगहों पे क्रिएट होती है कि जहां पर फैसला देन एंड देन हो जाता है, इसलिए कि कुछ ऐसी रेड लाइंस हैं कि जिन्हें अगर इंसान क्रॉस करता है तो परवरदिगार आलम का फैसला है कि इसका फैसला कयामत में होगा, वो अलग, दुनिया में भी मैं लोगों को बतलाऊंगा कि अगर मेरे नुमाइंदे यानी कि इमाम मासूम यानी कि मंसूस मिन अल्लाह, इमाम अलैहिस्सलाम की शान में अगर गुस्ताखी की, तो अगर सबके सामने की है तो उसका फैसला सबके सामने होगा। और यही हुआ, उसको निगल लिया। यहां इमाम अलैहिस्सलाम की वो फजीलत सामने आती है कि ये सच्चों के ऐसे सरदार हैं, आम सच्चों में और सच्चों के सरदारों में फर्क है। दुनिया के आम मुसलमान, आम मोमिनीन, ये आम सच्चे हैं, ये सच्चे हैं, जो वही बोलते हैं जो सच होता है, सिर्फ सच्ची बात करते हैं इसलिए सच्चे होते हैं। लेकिन ये जो सच्चों के सरदार है ना, इनकी शान आम लोगों से बहुत बुलंद है, इनका मकाम और मर्तबा और मंजिलत आम लोगों की तरह का नहीं है, बुलंद है। इसलिए कि आम इंसानों की, आम सच्चों की निशानी यह है कि वही बोलते हैं कि जो सच बात हो, और सच्चों के सरदारों की यह निशानी है कि जो बोल दिया करते हैं परवरदिगार उसे सच कर दिखाया करता है, इतना अपनी जुबान को मशीयत इलाही के ऐन मुताबिक चलाते हैं, अल्लाह की मर्जी के ऐन मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजार देते हैं कि कोई काम अल्लाह की मर्जी से हटकर नहीं होता। अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम की शान है, उनका यह तरीका है। लिहाजा आम सच्चे वही बोलते हैं जो सच होता है,
और सच्चों के सरदार उन्हें कहा जाता है कि जो बोल दिया करते हैं वो सच हो जाता है। वो वाकया तो बहुत मशहूर मारूफ हो गया कि मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम की खिदमत में नाउज़ुबिल्लाह आका व मौला को शर्मिंदा करने के लिए कुछ दोस्त एक ताबूत के अंदर अपने जिंदा दोस्त को लिटा कर लेकर आते हैं ताबूत बंद करके, और वो आपस में कहते हैं कि हम तुम्हें अली अलैहिस्सलाम के पास ले जाएंगे उठाकर ताबूत में, और ये ताबूत उनके सामने रख देंगे और उनसे कहेंगे कि या अली जनाजा पढ़ा दीजिए, और जैसे ही अली जनाजा पढ़ा दे तो तुम हंसते हुए और कहकहा लगाते हुए खड़े हो जाना ताकि नाउज़ुबिल्लाह अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम को शर्मिंदा किया जाए या नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक उनका मजाक उड़ाया जाए। तुमने समझा क्या है अली को? यही तुम नहीं जानते, तुम मकाम अली इब्ने अबी तालिब से वाकिफ भी नहीं हो, और अगर वाकिफ हो उसके बावजूद भी करते हो तो फिर परवरदिगार आलम तुम्हें बतलाएगा कि अली का मकाम क्या है। और मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम के पास जब ले जाकर जनाजा रखा है ना, यानी जनाजा नहीं ताबूत रखा है कि जिसके अंदर जिंदा दोस्त लेटा हुआ है, और कह रहे हैं कि इसकी जनाजा पढ़ा दें, इमाम ने पूछा तीन मरतबा पूछा कि इसकी जनाजा पढ़ा दूँ पढ़ा दूँ पढ़ा दूँ, और हाँ कहा। और इमाम अलैहिस्सलाम ने जब ये फरमाया होगा कि जैसे उमूमन नमाज जनाजा से पहले फरमाते हैं अस्सलातु लिहाज़िल मैयत, कि नमाज इस मैयत के लिए पढ़ी जाती है, इशारा करके या मुअय्यन करके जो नमाज जनाजा पढ़ी जाती है किसी जनाजा किसी मैयत की, ये कैसे हो सकता है कि अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़ुबान से किसी के लिए मैयत निकल जाए और फिर परवरदिगार आलम उसे पूरा ना करे? इसीलिए ये वो हस्तियां हैं जो कह दिया करती हैं वो सच हो जाया करता है। मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम ने ये जो बार बार तकरार की और सवाल किया बार बार, ये वॉर्न कर रहे थे कि देखो बाज आ जाओ, देखो बाज आ जाओ, देखो बाज आ जाओ। और आ जाइए मौला रजा अलैहिस्सलाम, आका व मौला सरकारे अबुल हसन, अनीसुन नुफूस, शम्सुश शुमूस, मुगीसुश शियाते वज़्ज़ुवार फी यौमिल जज़ा, मौला अली इब्ने मूसा रजा अलैहि आलाफ तहियत व सना अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, मौला की खिदमत में लोग आए और आने के बाद कहा कि मौला आका, आपसे गुजारिश ये है कि अगर हो सके तो हमारे लिए दुआ फरमा दीजिए कि बारिश हो जाए, कहत का दौर है, कहत का जमाना है। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने एक वक्त जमानों मकान मुअय्यन किया और लोगों से कहा कि हम खुले आसमान के नीचे जमा होंगे और दुआ करेंगे बारिश के लिए। और से सुनिएगा, ये मनाकिब के अंदर भी है, इब्न शहर आशोब ने भी लिखा है इस वाक़े को, और उजून अखबार रिजा के अंदर भी इस वाक़े को नकल किया है साहिब किताब ने। अब एक मरतबा मौला रजा अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई, बादल आए और बादल बरसना शुरू हुए। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया जैसे ही बादल बरसना शुरू हुए तो लोग दौड़ दौड़ कर अपने घरों को जाने लगे। मौला ने रोका, मौला ने कहा जरा अभी रुक जाओ, जरा ठहर जाओ, इसलिए कि ये अभी वो बादल नहीं है कि जो तुम पर बरसने के लिए आए हैं, ये दूसरे इलाके जा रहे हैं, यहां से तो सिर्फ ये गुजर रहे हैं, ये पास बाय हो रहे हैं यहां से, और दूसरे बादल आए वो भी बरस रहे थे। फिर मौला ने कहा ये तुम्हारे लिए नहीं है, फिर और बादल आए वो कब फरमाया मौला ने ये तुम्हारे नहीं है, यहां तक के 10 ऐसे टुकड़े आए बादलों के कि जो बरस तो रहे थे मगर मौला रजा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये हमारे तुम्हारे लिए नहीं, बल्कि ये किसी और इलाके की तरफ जा रहे हैं। और जैसे ही इमाम अलैहिस्सलाम ने निशानदेही फरमाई कि देखो अब जो बादल आ रहे हैं ये तुम्हारे लिए आ रहे हैं, लिहाजा सारे के सारे अब अपने अपने घरों को पलट जाएं, खुदा का शुक्र अदा करके यहां से जाएं, और ये बादल उस वक्त तक न बरसेंगे, न घबराओ, ये बादल उस वक्त तक न बरसेंगे जब तक हर एक फर्द अपने घर में दाखिल ना हो जाए। क्या तसर्रुफ है, क्या विलायत और इख्तियार है परवरदिगार की जानिब से इमाम मासूम अलैहिस्सलाम के लिए। और इमाम मासूम अलैहिस्सलाम ने जब दुआ फरमाई और ये सारे के सारे अंदर गए, दुआ कबूल हुई, लोगों ने शुक्र अदा किया और बारिश बरसी। जब ये बारिश बरस गई तो उस मजमे के अंदर कुछ ऐसे अफराद मौजूद थे कि जो मौला इमाम रजा अलैहिस्सलाम के इस मोजज़े को देखकर बजाय ये कि यकीन की तरफ आते, वो मजीद और निफाक की तरफ चले गए और ज्यादा मर्ज की तरफ चले गए, उनके मर्ज में इजाफा हो गया, यहां तक कि मौला से हसद रखे और मामून के पास आए और मामून से बादशाह वक्त से कहा कि मामून तूने बहुत बड़ी गलती की है अली इब्ने मूसा रजा को छूट देकर, और कुछ ही अरसे के अंदर तुझे पता चल जाएगा कि लोग सारे के सारे अली इब्ने मूसा रजा अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करेंगे और तुझे कोई नहीं पूछेगा। और इस बात ने जरा से उसे हिला दिया
अच्छा खैर, अब हम यहां पर मामून और रशीद के बारे में तो गुफ्तगू नहीं कर रहे, हम उस तरफ नहीं जा रहे कि वो क्या था और उसके क्या अजायम और वगैरह वगैरह, उस तरफ बिल्कुल भी नहीं। उसने तय किया कि मौला रजा अलैहि सलातो वस्सलाम को एक भरी महफिल के अंदर ऐसा सिनेरियो क्रिएट किया जाए कि नाउजुबिल्ला उनकी इज्जत में कमी वाकई हो जाए, लोगों के दिलों से उनकी मोहब्बत उतर जाए। अच्छा, ये मोहब्बत उतर जाए, मोहब्बत आ जाए, ये हम और आप फैसला करेंगे? ये तो परवरदिगार आलम का फैसला है और ये नसीब नसीब की बात है। हुदल्लिल मुत्तकीन, ये कुरान हिदायत है साहिबान तकवा के लिए। तफसीर फसलुल खिताब में अल्लामा नक्कन अलल्लाहु मकामहु शरीफ व नव्वर अल्लाहु मरकदहू इसका इस तरह से मफहूमाना तर्जुमा करते हैं और लिखते हैं कि हुदल्लिल मुत्तकीन का मतलब क्या है पता है? ये कुरान हिदायत है फिक्रे नजात रखने वालों के लिए, कि ये कुरान हिदायत है उन लोगों के लिए कि जिन्हें नजात की फिक्र है, जिन्हें अपनी नजात की पड़ी है, जिन्हें अपनी नजात की कोई फिक्र ही नहीं है, जो ये समझते हैं कि हमें हमारी नमाजें बचा लेंगी, हमें हमारे रोजे बचा लेंगे, हमारे हमें हमारे अमाल बचा लेंगे और हमें हमारा हज और खोम्स और जक़ात और ये सब कुछ बचा लेगा, वो तो मुतमईन है, वो मुतमईन है और वो हिदायत याफ्ता है ना। अल्लाह कह रहा है कि मैं उसे हिदायत दूंगा कि जो नजात की फिक्र रखेगा, जिससे नजात की फिक्र होगी वो परवरदिगार आलम से हिदायत पाएगा कुरान करीम के जरिए से। यहां मौला रजा अलैहि सलाम है और एक मर्तबा हमीद इब्ने मेहरान या हुमैद इब्ने मेहरान नाम है उस शख्स का कि जो इमाम की शान में गुस्ताखी करने के लिए तैयारियां कर रहा है, और यहां पर भी उसने उसी तरह के एक शोबदेबाज को बुलाया कि जिस तरह के जादूगर को हारून ने बुलाया था अपने दौर में इमाम मूसा काजिम अलैहि सलाम के लिए, और यहां पर हुमैद इब्ने मेहरान या हमीद इब्ने मेहरान ने बुलाया इमाम रजा अलैहि सलाम के लिए। अंदाज वही है कि जैसे मौला रजा अलैहि सलाम दस्ते मुबारक बढ़ाते हैं, रोटी पीछे हट जाती है, सिरक जाती है। इमाम अलैहि सलातो वस्सलाम एक मरतबा ये कहते हैं, इमाम रजा अलैहि सलाम को हुमैद इब्ने मेहरान, हमीद इब्ने मेहरान ने यह कहा कि ये आप का तो कमाल नहीं है कि बारिश आ गई, ये तो जो मुसलमान और जो मोमिन आए थे उनकी दुआओं का नतीजा है। अस्तग़फिरुल्लाह, ये आपका तो कमाल नहीं है, नाउज़ुबिल्लाह, हमीद इब्ने मेहरान कहता है। इमाम अलैहि सलाम मुस्कुराए, कुछ जवाब नहीं दिया, इमाम ने कुछ नहीं फरमाया, कहा कि ये कमाल नहीं है, ये मौजूदा नहीं है, मैं नहीं मानता। हमीद इब्ने मेहरान कहता है कि मैं इस मौजूदे को नहीं मानता। मौजिज़ा तो उस वक्त होगा कि जब आप तस्वीर में बने हुए इस शेर को हुक्म दें कि ये बाहर आए और मुझे निकल जाए। ये बिल्कुल अलग वाकया है कि जो उन्होंने अखबार के अंदर और मनाकिब इब्ने शहर आशोब के अंदर लिखा हुआ है, वो जो इससे पहले वाला सातवें इमाम अलैहि सलाम वाला वाकया था वो मुंतखबे तुरही के अंदर मौजूद है। एक मरतबा इमाम अलैहि सलातो वस्सलाम ने देखा, नजर फरमाई, कालीन पर दो शेर बने हुए थे और मौला ने दोनों की तरफ इशारा फरमाया और दोनों को हुक्म दिया कि इस अल्लाह के दुश्मन को, इस फासिक को आकर दबोचने ले ले। वो दोनों तस्वीरें शेर बनकर बाहर आईं और जैसे बाहर आईं हुमैद इब्ने मेहरान को चीरा फाड़ा और खा गए, यहां तक कि जो जमीन पर उसका खून गिरा था वो भी सारा का सारा साफ करके और चले गए। जाते जाते मौला की खिदमत में आए, कदमों में अपने सर को रखा और कहा कि मौला, अगर आप इजाज़त दें तो मामून का भी किस्सा यहीं तमाम कर दें। तो इमाम अलैहि सलाम ने फरमाया कि अभी नहीं, अभी कुछ कज़ा और कुछ कदर ऐसी है कि जिसा जिसका पूरा होना ज़रूरी है, कुछ ऐसे वाकयात हैं कि जिनका पूरा होना अभी ज़रूरी है, लिहाजा अभी मामून को छोड़ दिया जाए। कहा कि फिर मौला हमारे लिए क्या हुक्म है? इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जाकर पलट कर वहीं पर चले जाओ जहां से आए थे, और वो चले गए और दोबारा से तस्वीर बन गए। इमाम अलैहिस्सलातो वस्सलाम ने देखा कि मामून इस जुमले को सुनकर बेहोश हो गया। जैसे ही मामून बेहोश हुआ, जब उस पर पानी का छिड़काव किया गया और उसको होश में लाया गया, जब वो दोबारा से होश में आया है तो एक मर्तबा कहता है कि मुझे माफ़ करें, मैं जानता हूं आपका मकाम क्या है, लेकिन
अब आप कहें कि मैंने क्या करना है और क्या हुक्म है आपका, जैसे आप कहेंगे वैसे ही। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हम जो कर रहे हैं खुदा के हुक्म से कर रहे हैं। अगर हम ये सारा का सारा तख्ते खिलाफत लेना चाहें तो हमें कोई रोक नहीं सकता, हमारा इख्तियार है इस पर, इस सब पर। और परवरदिगार आलम ने हमें ज़मीन का खलीफा बनाकर भेजा है, ये तो उसकी मर्जी है कि हम तेरे दरबार में हैं, ये उसकी मर्जी है। जैसे उसकी मर्जी है वैसे वैसे हम चल रहे हैं और अपने कामों को अंजाम दे रहे हैं। अज़ान मोहतरम, ये ऐसी निशानियां हैं कि जिन निशानियों के बाद कोई शक और शुबे की गुंजाइश नहीं रहती। अब मैं यहां पर रुककर एक जुमला अर्ज करना चाहता हूं, ये जो वाकयात और ये जो रिवायतें आपने सुनी समाअत फरमाई, इसके नतीजे के अंदर क्या समझ में आती है बात, फहमे हदीस क्या है इससे? अहले बैत अतहार अलैहिस्सलातु वस्सलाम देख लीजिए जा बजा, मजलूमियत आइम्मा अतहार अलैहिस्सलाम के वाकयात रिवायतों के अंदर भरे हुए हैं। लेकिन कुछ ऐसे वाकयात भी हैं कि जहां पर आइम्मा अतहार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यह बात बतलाई है कि देखो हमें मजलूम जानना मजबूर ना समझना, हम मजलूम जरूर हैं मगर हम मजबूर नहीं हैं, इसलिए कि हमारे पास जो इख्तियार है उस इख्तियार का भी तुम्हारा जानना बहुत जरूरी है, जिसकी वजह से मौला ने ये माजिज और ये रुख भी मौला ने दिखलाया हुक्म खुदा से, ताकि लोग जाने कि इतना इख्तियार रखने के बाद, इतनी विलायत और इतनी ताकत और इतना तसर्रुफ रखने के बाद भी अगर ये खामोश हैं और इनके हाथों में हमें हथकड़ियां नजर आती हैं, इनके पांव में बेड़ियां नजर आती हैं, इनके गले में खारदार तौक अगर नजर आता है, तो दुनिया के किसी हाथों में ये ताकत और ये जुरअत नहीं है कि इन हस्तियों को हथकड़ियां पहना सके, मां सिवाय इसके कि खुद उनकी रजामंदी हो। उनकी रजा क्यों है? क्योंकि खुदा की मसलहत है इस बात में, क्योंकि खुदा चाहता है इस आलम में देखना कद शाह इन्नल्लाह कद शाह अन यरानी कतीला। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का ये जुमला है, परवरदिगार आलम ने मुझे मकतूल देखने का इरादा रखा है, खुदा चाहता है कि मुझे इसी आलम में इसी मंजिल पर देखे। और यही है कि मेरी शहादत से जो परवरदिगार आलम चाहता है वो होगा। लिहाजा हुसैन इब्न अली को शहादत की मंजिल से गुजरना है और यह हुक्म खुदा है और यह अम्र इलाही है। लेकिन दूसरी जानिब इख्तियार क्या है अहले बैत अतहार का? मौला सैयद सज्जाद अलैहि सलाम शाम से मौला जब रिहाई पा चुके और उसके बाद एक मरतबा फिर कुछ अरसे के बाद, उस दौर के बादशाह का नाम अभी किताबों के अंदर मौजूद है, उस दौर के बादशाह ने करबला के वाकये के बाद रिहाई अहले हरम को मिल गई, उसके कुछ सालों के बाद मौला को फिर से गिरफ्तार किया है। जोहरी ये कहता है कि मैंने देखा मौला के हाथों में फिर से हथकड़ियां हैं, मैं रोने लगा, मैं मौला की खिदमत में हाजिर हुआ और मैंने मौला को देखकर रोना शुरू कर दिया। और जाहिर सी बात है जिसके दिल में सच्ची मवद्दत हो, मौला से इश्क हो, वो मौला के हाथों में हथकड़ियां देखकर रोएगा नहीं तो और क्या करेगा। ये रोना तो मौला की हथकड़ियों का बयान, बेड़ियों का बयान, गले के तौक का बयान सुनकर रोना उसी को समझ में आ सकता है जो अहले बैत से मवद्दत रखता हो, जिसका अहले बैत से कोई ताल्लुक नहीं हो, वो रोने में शक तो कर सकता है मगर उसे रोना समझ नहीं आ सकता। और फिर वो यही सवाल करेगा कि 1400 साल हो गए आपको, आप आज तक रो रहे हैं, हम क्या करें? कि खुदा ताला ने अल्हम्दुलिल्लाह हमें मोहब्बत इनकी नसीब की है ऐसी कि जब इनकी मुसीबत सुनते हैं तो हमें रोना आ जाता है, जब हम इनकी मुसीबत का बयान सुनते हैं तो हमारा दिल नरम हो जाता है, आंखों में आंसू आ जाते हैं। जोहरी को इमाम ने फरमाया कि तू क्या समझता है कि दुनिया ने हमें हथकड़ियां पहनाई हैं? और यह कहकर मौला ने हथकड़ियों की तरफ इशारा फरमाया और मौला के दस्ते मुबारक हथकड़ियों से आजाद हो गए। और उसके बाद मौला ने कहा कि दो मंजिलें मैं इनके साथ चलूंगा, उसके बाद मैं मदीना वापस आऊंगा और मेरी तेरी मुलाकात फिर मदीना में होगी। और दो दिन गुजरे और वो सिपाही जो इमाम अलैहिस्सलाम को गिरफ्तार करके ले जा रहे थे शाम दोबारा, वो मदीना में देखे गए कि वो ढूंढ रहे हैं किसी को। किसे ढूंढ रहे थे? मौला सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम को ढूंढ रहे थे। और जोहरी ने पूछा कि क्या तलाश कर रहे हो? कहा कि अब मुख्तलिफ अंदाज से रिवायतें मिलती हैं, क्या
सिर्फ और सिर्फ हथकड़ियां और वो बेड़ियां और वो जो भी मौला को कैद करने का सामान था वो सवारी में रह गया। मौला वहां पर मौजूद न थे, मौला मदीना तशरीफ ले आए थे अपने खास इख्तियार से, इख्तियार इमामत को इस्तेमाल करते हुए। तो जहां पर ये बतलाना है कि हमारा इख्तियार क्या है, उसका इजहार करना है ताकि लोगों को पता चले कि हम मजबूर नहीं हैं, हम मुख्तार हैं, और अपने इख्तियार से इन मजालिम को हमने बर्दाश्त किया है और उन पर सब्र किया है। बल्कि आम अफराद वो हैं कि जो मुसीबतों पे सब्र करते हैं, नेमतों पर शुक्र करते हैं। हुसैन इब्ने अली वो है कि जिन्होंने मुसीबतों पर भी खुदा का शुक्र अदा किया है, और मौला सैयद सज्जाद अलैहि सलाम का भी है। इमाम हुसैन अलैहि सलाम कहते हैं बहन बद्दुआ ना करना, इसलिए कि मौला हुसैन जानते हैं कि बिनते अली की जुबान अगर बद्दुआ के लिए उठी तो फिर दुनिया को, जमीन को फना होने से कोई नहीं बचा सकता, इसे खत्म होने से कोई नहीं बचा सकता। ये इनका इख्तियार है, और उस इख्तियार का इजहार पीर बीबी ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा ने दरबारे शाम में या दरबारे कूफा में फरमा दिया था कि जब शोर इतना ज्यादा था, बीबी खुतबा इरशाद फरमाना चाहती थी और बीबी ने उस खुद कहा कि खामोश हो जाओ, और उसके बाद इतनी खामोशी तारी हो गई थी कि हैवानों के गलों में बंधी हुई घंटियां तक हरकत करना रुक गई थी और उनकी भी आवाज़ आना बंद हो गई। कैसा इख्तियार है, कैसा तसर्रुफ है इनका, ये परवरदिगार आलम ने इन्हें अता किया है, ये मनसब रखते हैं खुदा ताला का खास। बस अजीजाने मोहतरम, इस इख्तियार के बाद भी अगर ये मजालिम इन पर आए हैं तो ये खुद इन्होंने कबूल किए हैं, ताकि खुदा ताला का दीन बच जाए, ताकि जो भी परवरदिगार आलम की मर्जी है, उसका जो अमर है, उसका निफाज हो सके। और यही वजह कि मौला सैयद सज्जाद ने कहीं पर उफ तक ना किया, जो मजालिम ढाए गए उसे बर्दाश्त करता रहा मेरा आका, उसे बर्दाश्त करता रहा मेरा मौला, यहाँ तक कि मौला इतना रोते थे, इतना रोते थे, इतना रोते थे कि रात की तारीकी में मौला अपने घर से चलते थे, एक दरख्त के नीचे मौला जाकर बैठते थे और अमामे को सर से उतार देते थे, और देखने वाले ने जब मौला का पीछा किया तो देखा कि मौला इतना रोए हैं, इतना रोए हैं कि मौला की अबा मौला के दोष से उतर गई, इतना शदीद गिरिया किया है मौला सैयद सज्जाद अलैहि सलाम ने। हमने कल आपकी खिदमत में अर्ज किया था कि शुहदा के सर कटे हुए नोके नेजा पर चढ़ाए जाते थे और नेजों सरों वाले नेजे आगे आगे हैं, मौला सैयद सज्जाद उनके पीछे हैं, बीबियां मौला सैयद सज्जाद के पीछे हैं और बेकजावा ऊंटों पर हैं बीबियां, मगर अजीजो सारे सर नौके नेजा पर थे। एक सर ऐसा था कि जिसके बारे में ये मिलता है, मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का सर दरबारे कूफा में इब्ने ज़ियाद के कदमों में तश्त था और तश्त में रखा हुआ मौला हुसैन का सर था, और कभी अपनी छड़ी से मौला के लबों के साथ गुस्ताखी करता था, कभी मौला के दंदाने मुबारक से गुस्ताखी करता था, यहां तक कि एक ज़ईफ़ शख्स खड़ा हुआ, रसूल के जमाने का सहाबी था, और उसने खड़े होकर कहा कि इब्ने ज़ियाद तुझे शर्म नहीं आती, अरे यही वो होठ हैं कि जिन्हें रसूल चूमा करते थे, अरे यही वो चेहरा है कि जिसे रसूल ने अपने शानों पर बिठाया था, अरे अपने जुल्फों से खिलाया था, आज क्या वक्त आ गया है, अरे मोहम्मद के नवासे की मजलूमियत पर हमारा सलाम, कल जो दोषे रिसालत पर खेलने वाला था, रसूल की जुल्फों को हाथ में लेने वाला था, आज उसी हुसैन के सर अकदस से, अरे कभी लबों से, कभी दंदाने मुबारक से गुस्ताखी किया थी। हाँ, मगर अजीजो एक सर ऐसा था कि जिसके बारे में मौला सैयद सज्जाद से पूछा गया, सारे सर हमने देखे पहचानने में आ रहे थे, मगर एक ऐसा सर था, अरे बड़ा जख्मी था, जख्मों से चूर था, वो सर ऐसा था कि जो पहचानने में नहीं आ रहा था कि किसका सर है। अरे मौला सैयद सज्जाद ने सुना, एक मर्तबा रोने लगे, कहा ये वो सर था कि जो नोके नेजा पर न था, हमारे गयूर चचा अब्बास का सर था, ये नोके नेजा पर इसलिए टिकता न था, जब भी नोके नेजा की
कंदी पर इसे उठाया जाता था, माँ फूफी बहनों के बेरिदा सर देखता था, अरे अपने कफील होने का ख्याल आता था, अपने चादरों के जामिन होने का ख्याल आता था, हमारा गयूर चचा बर्दाश्त न कर पाता था, अरे खुद को नौके नेजा से गिरा लेता था। लाइनों ने तय किया कि अब ये सरजमीन पर ना आएगा, रस्सियों से बांधा गया, गोले घोड़े के गले में डाल दिया गया, अरे सारे रास्ते अब्बास का सर घोड़े के पांव से टकराता रहा, अब्बास का सर इतना जख्मी हो गया, खून में आलूदा, पहचानने को नहीं। الا ولعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون۔ پروردگارہ ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ سے مقبول و منظور فرما۔ پروردگارہ بارِ الٰہی تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد علیہ السلام کا، ہمارے ناسوؤں کو بارگاہ سیدہ میں جگہ عنایت فرما۔ پروردگارہ ان سسکیوں کو، ان آہوں کو امام صادق علیہ السلام کی دعا کے منظور نظر قرار فرما۔ پروردگارہ امام کے حضرت کے ظہور میں تاجیل فرما، ہمیں مولا و آقا امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کے آوان و انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بجاه الحسين الشهيد الغريب المظلوم العطشان۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔